अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर उस्मान। आज की वीडियो में हम बात करेंगे मल्टीनेशनल जो सिरप हैं, ख़ास तौर पे बच्चे को अगर नज़ला, ज़ुकाम, खांसी या बुखार वगैरह हो तो ये सिरप जैसा कि आप देख रहे हैं कोल्डीन, पेड्राल, टोटल, एरीनेक और बेबीनोल, ये सारे मल्टीनेशनल कंपनी के सिरप हैं। ये आप अपने बच्चे को इस्तेमाल कराएं तो इंशाल्लाह आपको बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट मिलेगा। अगर खांसी हो, नज़ला हो तो इससे 100% रिलीफ मिलेगा।